Good morning, dear students. How are you today? I hope you are fine at home. Welcome back to English class. Today, we are going to start learning grammar. In this period, we will learn about prepositions. Now, let's start with page number 101. Please take your pencil, write CW and today's date is 26 March 2021 and day is Friday. Dear students, what is prepositions? Yes, preposition. Pre means before and position means place. A preposition is a word placed before a noun or pronoun to show its relation to another words in the sentence. Preposition किसी noun या pronoun के पहले उसकी place या position को indicate करता है, show करता है. यह उस noun या pronoun के sentence में दूसरे means another words या nouns या pronouns से relation show करता है. Okay, now ready to read. Prepositions are used to indicate place or position. प्लेस या पोजीशन को इंडिकेट करने के लिए प्रीपोजिशन का यूज किया जाता है. लुक एट द पिक्चर गिवन बिलो. द चिल्ड्रन आर प्लेइंग हाइड एंड सीक. नीचे दिए गए पिक्चर को देखें. बच्चे हाइड एंड सीक खेल रहे हैं. फिल इन द ब्लैंक्स विद द प्रीपोजिशंस गिवन इन द वर्ड बॉक्स. वर्ड बॉक्स में दिए गए प्रीपोजिशंस के साथ ब्लैंक्स को फिल करें. ओके, Now, first, under, under means के नीचे, at, at means के या पर, behind means के पीछे, near means के पास, on means के ऊपर, understood? Under means के नीचे, at means के या पर, behind means के पीछे, near means के पास और on means के ऊपर. Now first, Hari is hiding blank the tree. Okay, ये tree है और ये Hari है. Okay, तो Hari ये tree के पीछे छिप रहा है और पीछे के लिए word है behind. Okay, so right here behind, Hari is hiding behind the tree. Hari tree के पीछे छिप रहा है. Now number two, Meena is blank the slide. स्लाइड और ये मीना, तो मीना स्लाइड के नीचे है और नीचे के लिए वर्ड है अंडर. सो राइट हियर अंडर, मीना इज अंडर द स्लाइड. मीना स्लाइड के नीचे है. नाउ नंबर थ्री, गोपाल इज ब्लैंक टॉप ऑफ द ट्री. ये ट्री है और ये टॉप पे गोपाल है, तो गोपाल ये ट्री के ऊपर है. ओके, सो राइट हियर ऑन, गोपाल इज ऑन टॉप ऑफ द ट्री. नाउ नंबर फोर, लिली इज नियर द बुश. ओके, लिली इज ब्लैंक द बुश. ये लिली है ओके और ये बुश है, तो बुश के पास लिली है. ओके, मीन्स झाड़ियों के पास लिली है. सो राइट हियर नियर, लिली इज नियर द बुश. नंबर फाइव, वेनु इज ब्लैंक the back of the shed. Okay, Venu is right here at the back of the shed. Venu ये shed के पीछे है. Okay, small places के लिए at का use किया जाता है. Okay, understood everyone? Hari is hiding behind the tree. Number two, Meena is under the slide. Number four, three, Gopal is on top of the tree. Number four, Lily is near the bush. And number five, Venu is at the back of the shed. Understood? Now turn your page. Question number two, choose the correct preposition to complete the sentence. Sentence ko complete karne ke liye, correct prepositions ko choose kare. Now first, There is a rabbit blank the bush. Option है around और behind. Around means चारों ओर और behind means के पीछे.
So right here behind, there is a rabbit behind the bush. झाड़ियों के पीछे rabbit है. Number 2, the moon is blank the earth. Option near and in. Near means निकट या पास. In means मैं, किसी वस्तु, जगह या पदार्थ के अंदर, means उनमें. Now right here knee. अर्थ में मून है क्या? नहीं, अर्थ के पास मून है. ओके, उसके निकट मून है. द मून इज नियर द अर्थ. नंबर 3, कमल लाइक्स टू सीट ब्लैंक रानी एंड जतिन. इनसाइड मींस के अंदर, बिटवीन मींस के बीच. सो राइट हियर बिटवीन, क्योंकि कमल को रानी और जतिन के बीच बैठना पसंद है. ओके, बिटवीन मीन्स दो व्यक्ति या दो वस्तुओं के बीच. सो राइट हियर बिटवीन. नंबर 4, हिनास पेट डॉग स्लीप्स ब्लैंक द सोफा. अंडर मीन्स ठीक नीचे और ओवर मीन्स ठीक ऊपर. ओके, तो हिना का जो पेट डॉग है वो ऑब्वियसली सोफे के नीचे ही सोएगा, ना कि बल्कि ऊपर. ओके, सो राइट हियर अंडर. Hina's pet dog sleeps under the sofa. Now number 5, the train passes blank the tunnel. Through means may से और between means के बीच. तो train ये tunnel के बीच में से नहीं जा सकती है, train ये tunnel से होकर गुजरती है. Okay? So right here through, the train passes through the tunnel. ओके, नंबर 6, द कार इज ब्लैंक द गैरेज. नियर मींस निकट और इनसाइड मींस के अंदर. तो कार ये गैरेज के अंदर है. ओके, सो राइट हियर इनसाइड, द कार इज इनसाइड द गैरेज. नंबर 7, एन ईगल इज फ्लाइंग ब्लैंक द टॉल ट्री. अबो मींस के ऊपर. ओके, और ओवर मींस ठीक ऊपर. अंडरस्टूड? अबो मींस के ऊपर और ओवर मींस ठीक ऊपर. तो यहाँ पे आप देख रहे हो कि एन ईगल इज फ्लाइंग द टॉल ट्री. ओके, ईगल जो है ये स्काई में फ्लाइंग कर रही है, लेकिन वो ठीक ऊपर कर रही है क्या? वो कहीं भी कर सकती है. ओके, और ओवर का मतलब होता है ठीक ऊपर. जैसे उसका एग्जांपल है, द फैन इज ओवर माय हेड. फैन ये ठीक मेरे सिर के ऊपर है, है ना? ओके, जो एकदम पैरेलल रहता है और अपने ऊपर रहता है, उसके लिए ओवर का यूज करते हैं. और अबो मतलब कहीं पे भी, लेकिन ऊपर ही. उसका भी मीनिंग होता है के ऊपर, और ओवर का मतलब होता है ठीक ऊपर. ओके, देन सेकंड चीज देखा जाए तो ओवर ये हाइट के लिए लिखा जाता है, और अबो के लिए लेवल का यूज किया जाता है. ओके, जैसे स्काई की लेवल देखी जाती है, ना कि हाइट. अंडरस्टूड? ईगल ये स्काई में फ्लाइंग कर रही है, तो स्काई का हम लेवल नहीं देख, सॉरी, स्काई की हम हाइट नहीं देखेंगे, हम लोग लेवल देखेंगे. ओके, मींस टॉल ट्री के ऊपर ईगल फ्लाई कर रही है, चाहे वो इधर भी कर सकती है, चाहे वो उधर भी कर सकती है. ठीक ऊपर ही कर सकती है क्या? नहीं, क्योंकि बर्ड्स ये फ्लाई करते समय ठीक ऊपर ही नहीं करते हैं. ओके, सो एन ईगल इज फ्लाइंग राइट हियर अबव द टॉल ट्री. ओके, अगेन रिपीटेड, ओवर मींस ठीक ऊपर, और अबव का मतलब होता है के ऊपर. ओके, अगर यहाँ पे आंसर होता, दूसरा एग्जांपल होता, द फैन इज ओवर माय हेड. ओके, फैन ये मेरे सर के ऊपर है, ठीक ऊपर. लेकिन यहाँ पे ईगल फ्लाई कर रही है, तो वो कहीं भी कर सकती है. सो राइट हियर अबो, एन ईगल इज फ्लाइंग अबो द टॉल ट्री. नाउ नेक्स्ट, द क्लॉक इज हैंगिंग ब्लैंक द वॉल. ऑन मींस पर, और एट मींस में या तक. ठीक है, वॉल मींस दीवार पर क्लॉक लटक रही है, दीवार पर, वॉल पर, तो वहां पे ऑन आएगा.
So right here, on. The clock is hanging on the wall. Number 9, my cousin came home, blank his father. Before means के पहले और behind means के पीछे. मेरा cousin अपने father के पहले घर आए. So right here before. Number 10, there is a balloon seller, blank the next bus stop. Okay, at or in. At का use ये small city, village तथा address के पहले होता है. Okay, at का use छोटे शहर, गांव तथा पता के पहले होता है. और in का use ये country, state तथा big cities के लिए होता है. Okay, in का use ये देश, राज्य और बड़े शहर के लिए होता है. It means at का use ये smaller place के लिए होता है and then in का use ये larger place के लिए होता है. Understood? So right here at. There is a balloon seller at the next bus stop. Next bus stop पर एक balloon seller है. Okay, balloon बेचने वाला है. Understood everyone? Now next period we will learn about prepositions are used in time phrases. Okay, bye dear, take care, stay home, stay safe. Thank you.